الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يذل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات ان الله عليم بما يصنعون. محترم حاضرین, خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورہ فاطر کی آیت نمبر 8 پڑھی. اسی سورہ کی بالکل آخری آیت, آیت نمبر 45 میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے جو آپ بارہا سن چکے ہوں گے. فرمایا وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ, اگر اللہ تبارک و تعالی لوگوں کو ان کے کرتوتوں کے بدلے میں پکڑنے لگے, ان کی گرفت کرنے لگے, مواخذہ کرنے لگے, تو روئے زمین پر کسی بھی جاندار کو زندہ نہیں چھوڑے گا یا باقی نہیں بچائے گا. اگر اللہ تبارک و تعالیٰ لوگوں کی بدعمالیوں کے نتیجے میں ان کی گرفت کرنے لگے تو زمین پر کوئی چلتا پھرتا نظر نہیں آئے گا. ما ترک علی ظہرہا من دابہ ولکن یؤخرہم الی اجل مسمی, لیکن یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی سنت ہے, شان ہے کہ وہ لوگوں کو ایک مقررہ مدت تک کے لیے, ایک میعاد کے لیے, طے شدہ وقت کے لیے مہلت دیتا ہے. ہاں, فاذا جاء اجلہم, بس جب ان کی میعاد اور مقررہ وقت آ جاتا ہے, فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِعِبَادِهِ بَصِيرًا, تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کو اچھی طرح دیکھ رہا ہے, جان رہا ہے. لہذا نتیجہ یہ ہے کہ اس میں سے اللہ نے یہ نہیں کہا کہ جب وقت آ جائے گا تو ان کو عذاب دے گا, کیونکہ بعض لوگوں کو اللہ معاف بھی کرتا ہے. لہذا یہ بلیغ انداز اختیار کیا کہ جب مقررہ وقت آئے گا تو پھر ان کے کرتوتوں کے بدلے میں ان کی گرفت کرے گا ضرور. یہاں پہلے حصے میں جو بیان اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہے, اس قسم کا مفہوم بعض دوسری آیات میں بھی بیان کیا گیا ہے, جس سے ہمیں واضح طور پر یہ معلوم ہوتا ہے کہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ لوگوں کے گناہوں پر فوری گرفت کرے تو دنیا میں کوئی زندہ نہیں بچے گا. اور صرف انسانوں کو نہیں کہا, ماں ترکا علی ظہرہا من دابہ کہا, کہ روئے زمین پر کوئی دابہ یعنی کوئی بھی جاندار, کوئی بھی چلنے پھرنے والا باقی نہیں بچے گا. انسان تو انسان, کوئی جانور, کوئی حیوان, کوئی اور چیز بھی باقی نہیں بچے گی. کیوں؟ اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اگر انسان گناہ کرتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس گناہ کے بدلے میں گرفت کرنا شروع کر دے فوری طور سے, تو اپنی رحمتوں کا نزول, برکتوں کا کی فراہمی بند کر دے گا. جس میں بارش کا مثال کے طور پہ ایک رحمت بارش ہے, اگر بارش کا ہونا بند ہو جائے تو ہمیں غلے اناج نہیں ملیں گے, پھل پھول نہیں ملیں گے, اور جب پیڑ پودے فصلیں نہیں اگے گی تو جانوروں کو بھی غذا نہیں ملے گی. یعنی اگر آپ غور کریں تو دنیا میں جو جاندار جیتے ہیں اور ان کے معاملات چلتے ہیں, زندگی کے, زندگی کی گاڑی چلتی ہے, وہ پانی کی بنیاد پر چل رہی ہے. ایک چیز صرف بیان کر رہا ہوں, تو اگر صرف بارش رک جائے تو انسان تو انسان, دوسرے حیوانات اور جاندار بھی روئے زمین سے ختم ہو جائیں. یہ اس سے یہ بات معلوم ہوئی کہ انسانوں کے گناہ کی نحوست اور نتیجہ ایسا ہو سکتا ہے. اب اس تناظر میں دیکھیے کہ آج انسانوں کی دنیا کتنی مصیبتوں, پریشانیوں میں گھری ہوئی ہے. ہم اور آپ کتنے مسائل کا سامنا کر رہے ہیں. وبائی شکل میں کورونا والی بات تو ایک ایسی بات ہے جس کی آج دہشت غالب ہے اور عام ہے. اسی کے ضمن میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ اقتصادی معاشی پریشانیاں, حکومتوں کی غلط پالیسیاں, آپس کے اختلافات, جنگیں, ایک دوسرے کے خلاف سازش کرنا, اور ایسے بہت سارے معاملات ہیں جس نے آج روئے زمین کے, دنیا کے انسانوں کی زندگی اجیرن کر رکھی ہے, اور بہت سارے قسم کے عذاب میں ہم اور آپ مبتلا ہیں.
اور پھر بعض اوقات قدرت کے قہر آتے ہیں، کبھی زلزلہ، کبھی طوفان، کہیں تیز بارش، کہیں قحط، اور ایسے بہت سارے معاملات. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا اس آیت میں حلم، بردباری اور بندوں کے ساتھ اس کی رحمت و شفقت کا ذکر بھی ہے کہ یہ اللہ کا قانون ایسا نہیں ہے کہ گناہوں پر فوری گرفت کرے، مہلت دیتا ہے، چھوٹ دیتا ہے اور موقع دیتا ہے کہ لوگ سنور جائیں، سدھر جائیں، توبہ کر لیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت میں واپس لوٹائیں. یہ اللہ تعالیٰ کا حلم ہے، اس کی بردباری ہے، اس کی مہلت ہے، ہمارے اور آپ کے تعلق سے اس کا بہت بڑا احسان و کرم ہے کہ فوری گرفت نہیں کرتا. ہم اور آپ اپنا اپنا جائزہ لیں کہ روزمرہ میں یا اپنے زندگی کے مختلف اوقات میں ہم کون کون سے اعمال انجام دیتے ہیں، کیسی کیسی جن چیزوں کو ہم نہیں جانتے، ابھی وہ دوسری بات ہے کہ یہ اچھائی ہے کہ برائی ہے، ابھی وہ آگے اصل موضوع میرا وہی ہے. لیکن جو چیزیں ہم جانتے ہیں کہ یہ غلط ہے، یہ اللہ کی نافرمانی ہے، شریعت کی مخالفت ہے، اسے جان بوجھ کر جب اس کا ارتکاب کرتے ہیں تو گویا اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کو دعوت دیتے ہیں. ہر گناہ اللہ کی ناراضگی کا باعث ہے، اللہ سے دشمنی کا سبب ہے. اب یہ اللہ کے حقوق سے تعلق رکھنے والا ہو، شریعت اور بندوں کے حقوق سے تعلق رکھنے والا گناہ، اس کی مختلف وعیدیں قرآن و حدیث میں بیان کی گئی ہیں. میرا خیال ہے کہ وہ جو کر رہے ہیں انہیں کرنے دیجئے، یہ اہم بات یہ ہے کہ ہم دین کی بات کر رہے ہیں، اس پر توجہ دیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ گویا سنت بنائی ہے کہ اچھائی اور برائی کے نتائج ہوتے ہیں، لیکن برائیوں کے نتیجے کو اللہ مؤخر کرتا ہے. اب اس تناظر میں ہم اپنے مسائل کا جائزہ لیں. یہ بات کوئی میں نہیں کہہ رہا ہوں، اس سے پہلے بھی کئی خطبے اور دروس آپ سن چکے ہیں اس موضوع پر کہ مسلمان دنیا میں جو بھی مصیبتیں پریشانی ہیں وہ اللہ کی طرف سے، اور یہ لوگوں کے کرتوتوں کا نتیجہ ہوتا ہے. ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس. میں نے اس سے پہلے ایک خطاب کیا علی گڑھ کے ہمارے ایک دوست کے موضوع پر ابھی اسی ہفتہ میں، اس میں کورونا کے تناظر میں گفتگو کرنی تھی، تو عقیدے کے تناظر میں ایک لمبی چوڑی گفتگو میں نے یہ کی کہ ہمارے یہاں آج مسلمانوں میں بھی یہ مزاج بن گیا ہے کہ کورونا یا کسی بیماری کا تبصرہ کرتے ہیں تو زیادہ زور اس پر ہوتا ہے کہ یہ ایک سازش ہے، ایسا کیا گیا، ویسا کیا گیا. زلزلہ آیا، طوفان آیا، گرمی بڑھ رہی ہے، ماحولیات میں جو ہے پریشانیاں بڑھ رہی ہیں، بیماریاں بڑھ رہی ہیں، تو ہم ماحولیات کی، سائنسی اسباب کی، جغرافیائی وجوہات کی بات کرتے ہیں. یہ ایک مومن بندے کا طریقہ ہے گفتگو ہرگز نہیں ہوتا. ایسا ایک دو نہیں، قرآن و حدیث میں بہت بہت سارے مقامات پر یہ مضمون بیان کیا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات پر سرزنش فرمائی ہے کہ دنیا میں جو واقعات اور حوادث ہو رہے ہیں اس کو بندہ یہ سمجھے، مختلف اسباب کی طرف یا اسباب کی طرف منسوب کر دے اور مسبب کو فراموش کر دے. فلاں ستارے کی وجہ سے بارش ہوئی، حدیبیہ کے موقع پر اللہ کے رسول نے فجر کی نماز کے بعد صحابہ کو درس دیا کہ اصبح من عبادی مؤمن بی وکافر بالکوکب وکافر بالکوکب. میرے بندوں میں کچھ لوگوں نے صبح اس حالت میں کی کہ مجھ پر ایمان رکھنے والے تھے اور ستارے کا انکار کرنے والے، اور کچھ ایسے تھے جو ستارے پر ایمان رکھنے والے اور میرا انکار کرنے والے تھے. وضاحت فرمائی کہ جس نے یہ کہا کہ مطرنا بفضل اللہ ورحمتہ، جس نے یہ کہا کہ ہم کو اللہ نے بارش اللہ کے فضل اور اس کی رحمت سے ملی، تو وہ مجھ پر ایمان والا ہے اور ستارے کا منکر ہے. اور جو یہ کہتا ہے کہ فلاں ستارے کی وجہ سے بارش ہم کو ملی، اس نے بارش برسائی یا اس کی وجہ سے ملی، تو اس نے ستارے پر ایمان رکھا اور اللہ کے ساتھ کفر کیا. قارون سے جب کہا قوم کے لوگوں نے، بنی اسرائیل کے لوگوں نے، حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم میں تھا، احسن کما احسن اللہ علیہ، اللہ نے تجھے خزانے دیے، قرآن نے کہا ایسے خزانے دیے گئے تھے جو جس کی کنجیاں ایک لوگوں کی، ایک طاقتور لوگوں کی ایک جماعت کو اٹھانے میں جھکا دیتی تھی، تھکا دیتی تھی. اب اس کو جب احسان کرنے کے لیے کہا کہ اللہ نے تجھ پر احسان کیا، دولت سے نوازا، احسان کر، تو اس نے کیا کہا؟ انما اوتیتہ علی علم عندی. اللہ نے کہاں دیا مجھے، گویا یہ کہنا چاہ رہا ہے، مجھے تو اپنے علم، اپنی صلاحیت اور استعداد کی بنیاد پر دیا گیا. قرآن نے ایک مقام پر کہا کہ جب انسان کو کوئی نعمت اور اچھائی ملتی ہے تو وہ کہتا ہے یہ میرے لیے ہے، ہذا لی، میرے لیے ہے. اب اس میرے لیے ہے کا مفسرین نے کئی معنی بیان کیا، یعنی وہ یہ کہنا چاہتا ہے کہ یہ میرا حق تھا، میری صلاحیت تھی، مجھ کو اپنے آباء و اجداد سے یہ چیز ملی، میں اس کے لائق تھا، یا میرے اندر
इस बात के का गुर और हुनर था कि मैंने इसको कमाया बनाया। आदमी असबाब पर निगाह रखता है और मुसब्बिब को जो असबाब का पैदा करने वाला है उसको फरामोश कर देता है। आपको सूझबूझ मिली, आपको फन मिला, आपको तौफीक मिली कि आप वो काम कर सके, पैसा कमा सके। ये किसने दिया आपको? तौफीक अल्लाह ने दी। हर चीज अल्लाह तबारक व तआला की तरफ फिरती है। मैंने उसमें ये भी बयान किया कि सहाबाए कराम इस किस्म की तफसीर करते थे, जैसे हज़रत इब्ने अब्बास ने कहा कि लोग अल्लाह के सिवा दूसरों को हमसर बनाते हैं, अमीन अन्नास मन यत्तखिज़ु मिन दूनिल्लाहि अंदादा। इसकी तफसीर में उन्होंने बयान किया कि कोई ये कहता है कि मल्लाह बहुत अच्छा था इसलिए हम साहिल पर लग गए, जैसे आज के जमाने में हम कहें कि ड्राइवर अच्छा था, उसने बर वक्त ब्रेक लगा दिया, साइड ले लिया, वरना हमारा हादसा हो जाता, एक्सीडेंट हो जाता और हम मर जाते। ड्राइवर ने बचा लिया, डॉक्टर ने बचा लिया, और डॉक्टर नहीं होता तो मेरे अब्बा नहीं बच पाते। इस किस्म का जुमला शिर्के असगर है कि आप अल्लाह तबारक तआला के काम को डॉक्टर, मल्लाह, कुत्ते या बिल्ली और फला की तरफ मंसूब कर रहे हो कि मेरे घर में कुत्ता ना होता तो चोरी हो जाती। मेरा ख्याल है बंद कर दीजिए। तो ये लोगों का अपना जो बयान इस तरह का है, इसकी कुरान और हदीस में कदम कदम पर मजम्मत की गई है। अल्लाह तबारक तआला हर चीज का करने वाला है। कोरोना की बीमारी हो रही है, कीमतें बढ़ रही है, महंगाई बढ़ रही है, इसका सबब बनने वाली हुकूमत की गलत पॉलिसी हो, अक्वामे मुत्तहिदा या किसी बड़े दुनिया के उद्योगपतियों की साजिश हो कि ये बीमारी फैला रहे हो, लेकिन अगर अल्लाह तबारक तआला ना चाहे तो क्या ये वो कामयाब होते? हम लोग एक बात पढ़ते हैं, अल्लाह तबारक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सगे चचाजाद भाई हज़रत इब्ने अब्बास से क्या कहा था, हाँ, कि वालम अन्नल उम्मा लव इज्तमअत अला अन यनफउका बिशयइन ला यनफउका बिशयइन इल्ला मा कद कतबहु अल्लाह लक। ये बात जान जाओ कि अल्लाह तबा अगर पूरी उम्मत, पूरी कायनात मिलकर, उम्मत का तर्जुमा यहां पूरी दुनिया भी कर सकते हैं, कि सारे लोग मिलकर अगर ये चाहें कि तुमको कोई फायदा पहुंचा दें तो फायदा नहीं पहुंचा सकते, मगर उतना ही जितना अल्लाह ने लिखा। और अगला जुमला यही बयान किया कि अगर सारी उम्मत मिलकर तुमको ये चाहे कि नुकसान पहुंचा दे, किसी चीज में तुमको जरर पहुंचा दे, तो तुमको तो जरर नहीं पहुंचा सकते इल्ला उतना ही जितना कि अल्लाह ने तुम्हारे खिलाफ लिख दिया है। अब ये दूसरा जुमला देखिए कि अगर हमको और आपको अल्लाह ने लिखा है तो नुकसान पहुंचेगा, नहीं लिखा है तो अक्वामे मुत्तहिदा कोई बीमारी का वायरस फैलाए, जरासीम फैलाए, बिल गेट्स फैलाए, हुकूमत फैलाए, या कोई और तरीका कार इख्तियार किया जाए, अल्लाह की मर्जी नहीं है तो वो नुकसान नहीं पहुंचा सकेंगे। ये हमारे ईमान के बुनियादी असबाक में से है। चल बुनियाद हर मुसलमान को दुनिया के वाकयात और हवादिस को इन ईमानियात की रोशनी में देखना चाहिए। जैसे उबादा बिन सामित रजी अल्लाह तआला उन्होंने आखिरी वक्त में अपने बेटे से कहा था, सहाबी रसूल आलिम मरने के वक्त कह रहे हैं, कितनी अहम बात होगी कि तुम ईमान की लज्जत उस वक्त तक नहीं पा सकते जब तक ये यकीन ना कर लो कि जो तुम्हें मिल गया वो चूकने वाला नहीं था और जो चूक गया वो मिलने वाला नहीं था। पूरी जिंदगी के मामलात पे ये मुहित है। हम अपनी कामयाबी और नाकामी पर को इसी शक्ल में देखें, बीमारी और सेहत को इसी रंग में देखें, हाँ, दौलत कमाई है या दौलत से महरूमी है, रोजगार है या रोजगारी से महरूम है, बीमार है या सेहतमंद है, इस देखें कि हम जैसे भी हैं अल्लाह तबारक तआला की तकदीर और तयशुदा बुनियादों पर है। और दूसरी बात, एक तो ये कि अल्लाह की तकदीर, अब अल्लाह तबारक तआला किसी को कुछ देता है, किसी से कुछ छीनता है, तो उसके क्या असबाब हैं? कुरान और हदीस में बयान किया गया कि कभी आजमाइश और इम्तिहान होता है, कभी हमारे आमाल के नताइज होते हैं। अल्लाह तबारक तआला ने इस कायनात में जैसी करनी वैसी भरनी का कानून नाफिज कर रखा है, वह जजा और सैयातिन सैयातुम मिस्लुहा, जो बुराई करेगा उसका बदला बुरा ही मिलेगा। कभी कभी दुनिया में कुछ मिलता है और बाद मर्तबा और हकीकत में उसका बदला आखिरत में मिलेगा। लेकिन यह तयशुदा बात है कि जिस तरह गेहूं, चावल, शहद, जहर, इनके असरात हजारों साल से जो थे आज भी वही हैं, वैसे ही अच्छाई और बुराई के जो नताएज माजी में थे आज भी वही हैं। अगर शहद के असरात हजार साल पहले कुछ और जो थे आज भी वही हैं, तो ये कैसे हो सकता है कि शिर्क के, बिदत के, कुफ्र के, गुनाह के, किसी के साथ जुल्म और ज्यादती के, जिना के, चोरी के, झूठ के, गीबत के असरात बदल जाए? नामुमकिन बात। तो अल्लाह तबारक तआला का ये कानून नाफिज है। और मैंने अर्ज किया कि ये आयत जो मैंने सूरह फातिर की आखिरी आयत पढ़ी कि अगर अल्लाह ताला लोगों के आमाल की बुनियाद पर, करतूतों की बुनियाद पर उनकी पकड़ करने लगे तो जमीन पर कोई जानदार चलता फिरता नजर ना आए,
मा तरका अला ज़हरहा मिन दाब्बा, जमीन के रूए जमीन पर अल्लाह ताला किसी भी दाब्बा यानी जानदार चलने फिरने वाले को छोड़ेगा नहीं। कितनी बड़ी बात है और अल्लाह तबारक ताला की कैसी रहमत है। और फिर उसके बाद हमको ये देखना चाहिए कि आज हमारे सामने कैसे कैसे चैलेंजेस हैं, मसाइल हैं, परेशानियां और मुसीबतें हैं। हाँ, बीमारी का खौफ दबदबा था, उसकी वजह से मईशत पर ज़र्ब लग रही है, कसाद बाजारी है। हाँ, और फिर हमारे खिलाफ कानून NRC और दूसरी चीजें फिर से उसकी तलवार लटकने लगी। खाने पीने के सिलसिले में कवानीन पर सख्ती की जा रही है, कहीं फिर से हुजूमी तशद्दुद और इस किस्म के मसाइल। ये हमारे मुल्क की बात है, मुल्क के बाहर देखिए मुसलमानों पर कैसी कैसी उफ्ताद और मुसीबतें टूट रही हैं। फलस्तीन का और शाम का मसला, दूसरे ममालिक का मसला, हम रोते हैं, सुनते हैं और अब गुजर जाते हैं, जबकि ये वाकयात और हवादिस हमको झिझोड़ने के लिए आए। अल्लाह तबारक तआला की जानिब से ताजियाने हैं कि बेदार हो जाइए, जाग जाइए, अपना मुहासबा कीजिए, गौर कीजिए। ये वाकयात हमको इशारा कर रहे हैं कि अगर दुनिया में हमारे हालात दिगरगू हैं, बुहरान से दो चार हैं, तो ये रब्बुल आलमीन की मशीयत और मर्जी के बगैर नहीं है। कायनात का एक पत्ता भी अल्लाह की मर्जी के बगैर हिलता नहीं, गिरता नहीं। तो अगर मुसलमान मुसीबत में फंसे हुए हैं, कोई बीमारी फैल रही है, हमारी सनअत बेरोजगार जो है मंदी का शिकार है। आज देखिए हमारे यहां पावर लूम के ताल्लुक से कह रहे हैं कि हर जितने भी किस्म के कपड़े हैं सब पर मंदी का मामला दरपेश है, परेशान है। लूम बंद तो कारोबार का चक्का बंद, और फिर पूरा समाज और मुआशरा मुख्तलिफ किस्म की उस्ताद का अपने आप को घिरा परेशानी में घिरा हुआ महसूस करता है, पाता है। ये हमारे यहाँ का मामला है। हमारे यहाँ से बाहर कोई कारोबार में बड़ी बरकत और तेजी और अच्छाई और नफा कमाने का माहौल नहीं है। पूरे मुल्क में और पूरी दुनिया में चंद बड़ी बड़ी कंपनियां, बड़े बड़े व्यापारी हुकूमतों के साथ मिलकर सांठ गांठ करके गरीब और मुतवस्सित तबके का खून चूस रहे हैं। ये हमें दिखाई दे रहा है, लेकिन ये जालिमीन हम पर या लोगों पर मुसल्लत क्यों हैं? कुरान कहता है कि जब तुम अपने से नीचे वालों पर जुल्म करोगे तो तुम पर अल्लाह तबारक व तआला तुमसे बड़ा जालिम मुसल्लत कर देगा। ये हम बार बार सुनते हैं, लेकिन इन चीजों पर तवज्जो हटाकर ज्यादा गुफ्तगु अपनी मालूमात पर करते हैं कि बीमारी इस वजह से फैल रही है, फला परेशानी इस वजह से है, हुकूमत की इस पॉलिसी का ये नतीजा है। हम असबाब पर अपना पूरा दिमाग सर्फ कर रहे हैं और असबाब को पैदा करने वाले, जारी करने वाले को भूल रहे हैं। ये भूल रहे हैं कि अगर पूरी उम्मत और कायनात मिलकर हमारे कारोबार को बिगाड़ना चाहे, हमारे ऊपर बीमारी को मुसल्लत करना चाहे, हमारे खिलाफ कोई कानून बनाकर मुसीबत खड़ी करना चाहे, तो वो कामयाब नहीं हो सकते जब तक अल्लाह ना चाहे। कामयाब उस वक्त होंगे जब अल्लाह चाहेगा। और अल्लाह तबारक व तआला दुश्मनों की चालों को मुसलमानों के खिलाफ कामयाब कब करता है? जब मुसलमान अल्लाह को नाराज करते हैं, अल्लाह की नाफरमानी करते हैं। लिहाजा हमें मुसीबतों का इलाज और मुदावा करना है। बड़ी मुसीबत तो जहन्नम है, उसके बाद बरज़ख के अज़ाब कब्र है, और उससे पहले ये दुनिया की मुसीबतें जो हम इर्द गिर्द में देख रहे हैं। इन सारी मुसीबतों के हक हल ये है कि अल्लाह की तरफ रुजू किया जाए, तौबा किया जाए, नेक अमाल किए जाए, तौहीद के बुनियाद को इख्तियार किया जाए। लेकिन अब जब हम ऐसा कहते और करते भी हैं तो एक दूसरा मसला पेश आता है जो मैंने शुरू की आयत में पढ़ी, असल में मैं उस पर गुफ्तगू करना चाहता हूं कि अब कुछ लोग ये कहते और मानते भी हैं कि चलो ठीक है, अल्लाह की तरफ हम रुजू करें, दीन के अमल को या दीन की जिंदगी इख्तियार करें, तो अल्लाह तबारक व तआला की पनाह हमें मिलेगी, रहमत मिलेगी, तो फिर दुनिया की कोई ताकत हमारा बाल बीका नहीं कर पाएगी। लेकिन अब अल्लाह तबारक व तआला को खुश करने के लिए, उसकी रजामंदी के हुसूल के लिए अकीदा और अमल कौन सा इख्तियार किया जाए? दुनियादारी में जो गुनाह के काम है मुसलमा वो तो है ही, दीन का मामला भी बड़ा पेचीदा बना दिया गया कि अब लोगों ने दीन के नाम पर भी बहुत सारी ऐसी चीजें इख्तियार कर रखी है। सिर्फ इख्तियार ही नहीं की बल्कि उसे फैलाते हैं, उसे आम करने की कोशिश करते हैं, जिसका दीन से दूर दूर ताल्लुक ही नहीं है, जो अल्लाह और उसके रसूल के दीन के मुकाबले में बनाया हुआ दीन है, जिसमें शिर्क है, कुफ्र है। मुशरिकीन और कुफार का मजहब तो वाजे है, मुसलमानों में बहुत सारे मुसलमान कहलाने वाले लोग ऐसे हैं
जो बुराइयों का इर्तिकाब कर रहे हैं और उसे अच्छा समझ रहे हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने इसी सूरत सूरह फातिर की आयत नंबर 6-7 में अहले ईमान और अहले कुफ्र के अंजाम का जिक्र किया कि जो लोग कुफ्र करने वाले हैं उनके लिए अजाब है, जहन्नम का अजाब, और जो ईमान वाले हैं उनके लिए मगफिरत, बख्शिश और अजर अजीम है। और फिर उसके बाद अल्लाह ने आयत नंबर 8 में फरमाया अफमन ज़ुय्यिना लहू सूउ अमली, क्या बस वो शख्स जिसके बुरे आमाल को उसकी निगाहों में खुशनुमा बना दिया गया, खूबसूरत बना दिया गया, अमल बुरा है लेकिन निगाह में खूबसूरत बना दिया गया, फराहु हसनन, बस वो उसे अच्छा समझता है। आगे अल्लाह ने फरमाया तो अब जो उसे अच्छा समझ रहा है तो उसकी गुमराही का ठिकाना क्या होगा, एक तो ये माना, या जो ऐसा है क्या वो उस आदमी के जैसा हो सकता है जिसने नेकियां की हो, जो अच्छाई को अच्छाई समझता है और बुराई को बुराई समझता है, दोनों बराबर नहीं हो सकते। और वजह यह है कि अल्लाह तबारक व तआला जिसे चाहता है गुमराही में मुब्तला करता है, वह यहदी मन यशा, और जिसे चाहता है हिदायत से नवाजता है, फला तज़हब नफ्सका अलैहिम हसरात, लिहाजा आप ऐसा ना कीजिए कि अफसोस के मारे आप इन पर गम खा खा कर इन पर जो है अपने आप को हलकान करें, अपने आप को हलाक करें, हलाकत में डालें, ऐसा आपको नहीं करना चाहिए। इन्नल्लाह अलीमुम बिमा यसनउन, अल्लाह उनके आमाल से खूब वाकिफ है, उसका पूरा पूरा इल्म रखता है। इस आयत में जो पहला हिस्सा है कि अफमन ज़ुय्यिना लहू सूउ अमले, जिसके बुरे अमल को उसके लिए खुशनुमा बना दिया गया, खूबसूरत बना दिया गया, कौन मुज़य्यन करने वाला है? कुरान की बाज आयतों में जैसे अल्लाह ताला ने एक जगह इरशाद फरमाया कि इन्नल्लज़ीना ला युमिनूना बिल आखिरति ज़य्यन्ना लहुम आमालहुम फहुम यअमहून, ये सूरह नमल की आयत है कि जिन लोगों ने, जो लोग आखिरत पर ईमान नहीं रखते, जो आखिरत पर ईमान नहीं रखते, हमने उनके बुरे आमाल को उनके लिए मुज़य्यन कर दिया। अब आखिरत में हमको हिसाब किताब देना ही नहीं है, जब ये दिमाग में रच बस गया कि काफिरों की बात होती है जो आखिरत को नहीं मानते, लेकिन हम और आप मुसलमान हैं, लेकिन मुसलमान भी बाज औकात अगरचे आखिरत पर ईमान रखते हैं लेकिन आखिरत को अक्सर फरामोश कर जाते हैं, तभी तो गुनाह करते हैं। अगर एक आदमी को आखिरत और अल्लाह तबारक व तआला का खौफ हर वक्त लाहिक होगा, जब भी लाहिक होगा, वो गुनाह से अपने आप को रोकेगा कि अगर मैंने गुनाह किया, नाफरमानी की, तो इसका हिसाब देना पड़ेगा और आखिरत का मरहला बहुत ही सख्त कठिन होगा। तो गोया मुसलमान भी अगर गुनाह का इर्तिकाब करता है तो अगरचे हम ये नहीं कहेंगे कि वो आखिरत पर ईमान नहीं रखता, लेकिन आखिरत पर ईमान उस वक्त तो उसका कमजोर हो जाता है, तभी तो वो गुनाह करता है। इस मफहूम को कुरान में बहुत सारे मकामात पर बयान किया गया है, फिलहाल उसका मौका नहीं। तो अल्लाह ने फरमाया कि जो लोग आखिरत पर ईमान नहीं रखते, हमने उनके बुरे अमाल को उनके सामने मुज़य्यन कर दिया। यहां अल्लाह ताला ने मुज़य्यन करने वाला, खुशनुमा बनाने वाला अपने आप को फरमाया है। इसी तरीके से दूसरे मकाम पर वज़य्यना लहुम शैतान, कई आयतों में है, वज़य्यना लहुम शैतान अमालहुम फसद्दहुम अनिस सबील, शैतान ने उनके अमाल को खूबसूरत बनाया, खुशनुमा बनाया और उन्हें राह रास्त से हटा दिया या रोक दिया, सद माने रोकना, मुनहरिफ कर देना, सद्दान, हटा दिया उन्हें राह रास्त से, सही रास्ते से हटाकर गलत रास्ते पर डाल दिया, बहका दिया। इस आयत में और ऐसी कई आयतों में यह बताया गया कि शैतान मुज़य्यन करने वाला है। और जो आयत अभी हमने पढ़ी सूरह फातिर की, और बाज आयतों में ज़ुय्यिना का लफ्ज इस्तेमाल किया गया, इन्हें मुज़य्यन किया गया, ये नहीं बताया कि मुज़य्यन करने वाला कौन है। ज़ुय्यिना लिन्नास हुब्बुश शहवात मिनन निसा वलबनीना वलकनातीर अलमुकंतरत मिनज़ ज़हब वलफिज़्ज़ा, ये सूरह आल इमरान की गालिबन आयत है, हाँ सूरह आल इमरान की, कि लोगों के लिए हुब्बुश शहवात, शहवतों की मोहब्बत मुज़य्यन कर दी गई है, हाँ मिनल बनी मिनन निसाए, औरतों की मोहब्बत, बेटों बेटियों की मोहब्बत और सोने चांदी के ढेर, बहुत सारे माल की मोहब्बत, वल खैलिल मुसव्वमा और निशान ज़्यादा घोड़ों की मोहब्बत, और दुनिया की इन चीजों का तस्किरा करने के बाद अल्लाह ने आखिर में फरमाया वल हर्फ, खेती खेती बाड़ी की मोहब्बत, लेकिन ये सब दुनिया की आरजी आरजी सामान है जो तबाह हो जाने वाले, खत्म हो जाने वाले। तो ये मुज़य्यन की गई, और यहां भी कहा गया कि आमाल बुरे अमल को मुज़य्यन किया गया, बुरे आमाल को मुज़य्यन किया गया, फाइल का जिक्र नहीं है। तो
ये इख्तलाफ तलबा को हम पढ़ाते हैं तो बताते हैं, हो सकता है अवाम को लगे कि ये कोई मुफीद बात नहीं है, लेकिन मैं इस तनाजुर में कि हमारे यहाँ असबाब पर बहस करते हैं और मुसब्बिब को भूल जाते हैं, ये वजाहत करना चाहता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला मुजय्यन करने वाला है इस माना में कि अल्लाह ताला ने मुकद्दर किया है, असल तो वही करने वाला है। इस एतबार से बाज आयतों में कहा गया कि अल्लाह ने मुजय्यन किया, अल्लाह ताला की तकदीर है, अल्लाह का फैसला है, और सबब बनने वाला बुनियादी सबब शैतान है, शैतान बुनियादी सबब बनता है। अब हमारे यहां अगर आज कोई गुनाह कर रहा है, मिसाल के तौर पे कोई चोरी करता है, हाँ कोई मोबाइल पर गंदे प्रोग्राम देखकर अपने अखलाक को तबाह बर्बाद करता है, कोई बेहयाई इख्तियार करता है, कोई गाली गलौज गीबत चुगली और दूसरे गुनाह करता है, कोई भी जिनाकारी बदकारी के अवामिल या असबाब को इख्तियार करता है, तो अब हमें यह नजर आ रहा है कि बेपर्दगी इख्तियार की फलाने औरतों ने तो हमारी रगबत उसकी तरफ हो रही है, मोबाइल के जरिए से गैर नाजायज ताल्लुक को उस्तवार करना हमवार हो गया, मखलूत तालीम और मखलूत मकामात पर के मर्द और औरत का इख्तलात हो रहा है, उसकी वजह से जिना और बदकारी बढ़ रही है, तो ये सारी चीजें असबाब है, और ये चीजें पैदा किसने की, इसको इसकी कोशिश करता है शैतान। लिहाजा चूंकि शैतान ने यह किया यानी सबब बना, इसलिए यह कहा गया कि शैतान उसकी उसको मुजय्यन करने वाला है बुरे अमल को। और यहां गोया यह भी इशारा है कि अल्लाह तबारक व तआला ने कजा और कदर के मुताबिक मुकद्दर तो किया, लेकिन यह अल्लाह की पसंद नहीं है, इसीलिए बताया कि यह शैतान की पसंद है, जो गुनाह के काम है वो शैतान का इख्तियार है, और इसीलिए वो सबब बन रहा है कि लोगों को बहकाए और उनके बुरे अमल को खूबसूरत बनाकर उनकी निगाहों में पेश करे। तो असल हर काम का करने वाला, बीमारी हो बुराई हो, असल करने वाली जात अल्लाह की है, ये दिमाग में रखना चाहिए अकीदे की बुनियाद पर। और शैतान हमें बहका रहा है तो इसलिए बहका रहा है कि शैतान को अल्लाह ने छूट दी है, इसलिए बहका रहा है कि शैतान को यह ताकत दी है, इसलिए बहका रहा है कि अल्लाह तबारक व तआला ने मुकद्दर कर रखा है इंसानों को अच्छाई और बुराई के साथ आजमाएगा, इम्तिहान लेगा। अगर आजमाइश और इम्तिहान है और अल्लाह ताला गुनाह की बुराइयों की ताकत देता ही नहीं, बुराइयां पैदा ही नहीं करता, तो इम्तिहान हो ही नहीं पाता। लिहाजा अल्लाह ताला ने जो इम्तिहान लेना चाहा है उसके लिए उसकी ये मशीयत हुई, हर चीज मशीयत से जुड़ी हुई है, उसकी मशीयत हुई कि बुराइयां भी हो अच्छाइयां भी हो, बुराइयों के करने की ताकत भी इंसान के पास हो, अच्छाइयों के करने की ताकत भी हो, तभी तो इम्तिहान होगा कि हम ये करते हैं या ये करते हैं। और फिर शैतान ने मोहलत मांगी, अल्लाह ने उसे मोहलत दी, वो बहकाता है, अल्लाह ताला ने उसको बहकाने की छूट दी, मगर अगर कोई ईमान वाला है तो अल्लाह ताला ने साफ शैतान से कह दिया था कि जो मेरे मुखलिस बंदे हैं, इखलास वाले तौहीद वाले हैं, उन पर तेरा बस नहीं चलेगा। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि जिसके सामने उसके बुरे अमल को मुजय्यन किया गया, इस आयत को पेश करने का असल मकसूद जो है इसमें सूए अमल, हाँ ये मुफरद मुजाफ है अरबी कायदे से, लिहाजा इसमें अगर से वाहिद का लफ्ज है कि उसके बुरे अमल को मुजय्यन किया गया, लेकिन माना में सारे अमाल को शामिल है सू अमल ही, मुफरद मुजाफ ये उमूम का माना देता है, यानी आम तौर से जितने भी बुरे अमल है इसमें सब शामिल है। अब वो शिर्क हो, कुफ्र हो, बिदत हो, खुराफात हो, और फिर वो गुनाह जो गुनाह जाने जाते हैं लेकिन गुनाह करने वाला उसे खूबसूरत समझकर करता है, सारी बातें इसमें शामिल है। आप देखिए कि आज हम जब ये बहस कर रहे हैं, मैंने पहले तमहीद बयान की, थोड़ी सी लंबी हो गई, कि दुनिया में बहुत सारी मुसीबतें परेशानियां हैं और हमको ये कायदा मालूम है कि अगर कोई गुनाह करेगा तो अल्लाह ताला के अजाब से दो चार होगा, हो सकता है, और अजाब से बचने का तरीका दुनिया और आखिरत में यह है कि तौबा की जाए, अल्लाह की तरफ रुजू की जाए और सही दीन को इख्तियार की जाए, अपना अमल उन चीजों पर रखा जाए जो कुरान और हदीस का हुक्म है। लेकिन अब सही अमल की तायीन करना भी एक मसला है, इसलिए कि बहुत सारे लोग गलत अमल को सही समझ रहे हैं, और यह ज्यादा बड़ी मुसीबत है कि आदमी अपनी बुराई को अच्छाई समझे, गलती पर हो, गुनाह कर रहा है, गलत मौकिफ, गलत मसलक, गलत मनहज है, और ये समझ रहा है कि मैं हक पर हूं, मेरा मसलक सही है, मैं निजात पाने वाले गुरोह का फर्द हूं। अब आप देखिए दुनिया में जो कबर परस्त हैं, ताजिया परस्त हैं, शख्सियत परस्त हैं, यहां तक के बुतों की परस्तिश करने वाले हैं, खुले तौर से जो शिर्क करते हैं, अगर आप जाकर उनसे गुफ्तगू करें और यह बयान करने की कोशिश करें कि आप गलत कर रहे हैं,
तो वो आपसे लड़ जाएगा। अपने अंबियाए कराम अलैहिस्सलाम के वाकयात हमारे सामने हैं, कितनी मजबूत मजबूत दलीलों के साथ उन्होंने तौहीद की तालीम दी। लेकिन मुशरिकीन और अल्लाह के रसूल को भी यही कहा जा रहा है कुफार के मुकाबले में। बाज़ रिवायतों में, तफसीरी रिवायतों में है कि यह आयत अबू जहल के सिलसिले में नाजिल हुई, हाँ, लेकिन अक्सर मुफस्सिरीन जिक्र नहीं करते, जिससे यह पता चलता है कि रिवायत बहुत मजबूत नहीं है। हाँ, तो अबू जहल हो या कोई काफिर मुशरिक हो, उनके तनाजुर में है। और ये हम मुसलमानों के हक में भी गौर कर सकते हैं कि जो अपने आप को मुसलमान कहते हैं लेकिन शिर्क बिदत और गुनाह के काम कर रहे हैं, और जब आप उन्हें समझाने की कोशिश करते हैं तो वो कहते हैं कि मैं गलत कहां कर रहा हूं। आज हम एक, मैं ये वही बात कहना चाहता हूं, मौका नहीं है, बड़े तफसील से हम इसकी बहुत सारी जिंदगी के हर शोबे में आज मिसाल दे सकते हैं। जो आदमी कोई भी गुनाह कर रहा है, आप इनफरादी तौर से किसी से बात करें तो ऐसा लगेगा कि इसकी किसी मामले में कोई गलती है ही नहीं। पूरे शहर में, पूरी दुनिया में फसाद फैला हुआ है, बिगाड़ फैला हुआ है, जुल्म और ज्यादती हो रही है, लेकिन आप जालिम को नहीं पाएंगे। किसी से जाकर बात कीजिए, दो लोगों का झगड़ा है और दोनों फरीक की जब बात सुने तो ऐसा लगता है कि इन दोनों की नहीं, मेरी गलती है। बीच वाले को लगता है कि गलती मैं कर रहा हूं, और बाद में ऐसा होता भी है बाज लोगों के नजदीक कि वो बीच में एक आदमी को डालता है कि उसे समझाओ, उसे समझा रहा है, इसे समझा रहा है, और ये चाहता है कि मैं जो चाहता हूं उसे वो समझाया जाए, मनवाया जाए, और नहीं मनवाया, बीच वाले ने इसके खिलाफ इस गलती बता दिया कि तूने गलती की है, तो नाराज हो जाए। मैंने गलत किया, अगर वे कोई शख्स कह रहा है तो मैं उससे नाराज हो रहा हूं, ये नहीं देख रहा हूं कि वाकई मैंने गलती की है, अपनी गलती पर नजर नहीं डालता, दुनिया से नाराज हो रहा हूं। आज आप गौर कीजिए कि हम में का हर शख्स किसी ना किसी सतह पर इस बीमारी का शिकार है, जो कुरान ने एक मकाम पर नहीं कई जगह बताई, और ये छोटी बात नहीं है। अगर एक आदमी को गुनाह का इर्तिकाब करते हुए या करने में मुब्तला होने के बाद ये एहसास हो कि मैं गलत काम कर रहा हूं, वो मानता हो कि मैंने गलती की है या कर रहा हूं, तो ये उम्मीद है कि वो तौबा कर लेगा, ये उम्मीद है कि वो सुधर जाएगा। लेकिन अगर कोई शख्स गुनाह कर रहा है और उस गुनाह के काम को जायज, सही, शरीयत के मुताबिक समझ रहा है, सही मान रहा है, तो फिर उसकी इस्लाह के दरवाजे तकरीबन बल्कि बिल्कुल बंद ही होते हैं। जब वो उसे नेकी समझ रहा है, तौबा कहां से करेगा, इस्लाह कहां से करेगा? शिर्क करने वाले, बिदत करने वाले जितने भी हैं, बिदत किसे कहते हैं, सुन्नत के खिलाफ, जिसकी असल कुरान और हदीस में, शरीयत में नहीं है, ऐसे अमल और अकीदे को इख्तियार करना बिदत है। और बिदत जो आती है वो दीन की शक्ल में आती है, आदमी उसे दीन समझकर करता है, कुरान खानी इज्तिमाई कर रहा है, 15 शाबान को रात में इबादतें कर रहा है। कितने ऐसे लोग हैं कि आप उनसे कहें कि ये बिदत, कहेगा अरे हम 15 शाबान को क्या करते हैं, नमाज ही तो पढ़ते हैं ना। अब उस बंदे को यह नहीं पता कि बिदत नेकियों में होती है, चोरी, जिनाकारी, बदकारी में नहीं होती। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर जुमा को ये कहते थे कि ये बड़ी खतरनाक भी चीज है, कुल्लो बिदअतिन दलाला, हर नई चीज दीन में बिदत है और हर बिदत गुमराही है, हर गुमराही जहन्नम में ले जाने वाली। किनके सामने कहते थे अल्लाह के रसूल? सहाबाए कराम के, सहाबाए कराम में कोई बिदत थी? नहीं थी। फिर भी आप बार बार दोहराते थे। इससे पता चला कि इस सबक को दोहराने की, हमेशा ताजा रखने की जरूरत है। आज हमारे यहां कितनी बिदतें हैं अकीदे की, अमल की, लेकिन लोग उसे अच्छा समझ रहे हैं। आप अगर उसे टोकना समझाना चाहें तो लोग लड़ाई करते हैं, सोशल मीडिया पे लोग अपनी मालूमात और अपनी काबिलियत का मुजाहरा करते हैं, तो ये कोशिश करते हैं कि अपनी बिदात की मुलम्मा साजी कर खूबसूरत बना के उसे खूबसूरत बनाकर पेश किया जाए। दुनिया में शेख, एक बड़े शेख इब्ने उसैमीन गालिबन उनकी है, शेख फौजान की तफसीर में उन्होंने कुछ मिसालें दी बयान की कि दुनिया में जो मुनाफिकीन हैं, मुखादईन हैं, धोखा देने वाले, वो धोखा दे रहे हैं, निफाक इख्तियार किए हुए हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में भी जो मुनाफिकीन थे, देखिए वइजा खलाउ इला शयातीनिम कालू इन्ना माअकुम, हां वमिन अन्नास मन यकूलु, जब मोमिनों के साथ रहते थे तो कहते थे कि हम मुसलमान हैं, काफिरों के पास जाते तो कहते थे कि हम तुम्हारे साथ, उनके सरदारों से कहते हम तुम्हारे साथ हैं। ऐसा करके वो समझते थे कि हम बड़ी चालाकी और नेकी का काम कर रहे हैं, अच्छाई का। ये उनके ताल्लुक से बुरे अमल को मुजयन किया, अमल बुरा है लेकिन वो समझ रहे हैं कि हम अच्छा कर रहे हैं।
उन्होंने कहा कि इसी तरह जिस दुनिया में जितने असहाबुल हियल हैं, अल्लाह की शरीयत में हक हुकूक को बदलने के लिए जो हीले बहाने इख्तियार करते हैं, हमारे यहां जैसे चलता है ना फिक्ह के नाम पर शरीयत से खिलवाड़ करना कि अगर जकात से बचना है तो आपके पास जो रकम है 11 महीने पे बीवी को हिबा कर दो, साल भर होगा जब जकात फर्ज होती है तो बीवी को दे दिया, अब उसका वो मालिक बन गई, अब उस पर साल जब गुजरेगा जब जकात फर्ज होगी, लेकिन 11 महीना हुआ तो उसने अपने शौहर को वापस हिबा कर दिया, तो 11 महीने पर मिल्कियत मालिक बदलता रहा, जकात फर्ज हो ही नहीं पा रही है। हमारे यहां आज बीमा कंपनी में बैंक में काम करने वालों की जेब में मौलवियों के फतवे हैं कि अगर चे सूद का लेना देना लिखना पढ़ना हराम है, बैंक में काम करना उस बुनियाद पे नाजायज बनता है, लेकिन कितने मुसलमान आज बैंक में काम कर रहे हैं, मुसलमान बैंक चला रहे हैं, अखबारात में देते हैं हमारे बैंक ने इतना नफा कमाया, उसको समाज में इज्जत मिलती है, उसके लोग दावतें उड़ाते हैं खाते हैं, क्या कोई हर्ज नहीं है, वो सूदी कारोबार कर रहा है, अब उसकी जेब में फतवा है या वो ये समझ कर रखा है कि हिंदुस्तान में इसके बगैर चारा नहीं है, हरामखोरी कर रहे हैं। और जब एक आदमी हरामखोरी कर रहा है और उसके बावजूद वो ये कह रहा है कि ये दीन शरीयत के मुताबिक है, गलत नहीं है, तो तौबा करेगा क्या, अपने आप को उस गुनाह से निकालेगा क्या, उस दलदल से, सवाल ही नहीं। वो अल्लाह और उसके रसूल को जंग का ऐलान कर से ऐलान का जेलान जंग कर रहा है, और हमारे यहां तो अब मैं कहता हूं कि बाज लोग गलत दीन फैलाकर लोगों के बुरे अमल को जायज का जवाज का पहलू इस तरह से देते हैं कि आप बुराइयां कर लो, बहन बेटी का हक मार लो, बंदों के हुकूक को हड़प लो, और उसके बाद फला फला निसाब पर अमल कर लेना, इतनी मरतबा सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कह लेना, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लेना, फला रिकत जो है फजीलत की है, इशराक की नमाज और फला नमाज और फला नफल की नमाज पढ़, सारे गुनाह धुल जाएंगे। ऐसे गलत दीन लोगों में मुसलमानों में बुराइयां फैलाने का सबब बन रहे हैं, मुसलमानों को अल्लाह के अजाब का निशाना बना रहे हैं, ये मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं, ये दीन गलत है जो कहते हैं कि आप लोगों का हक मार ले और फजाइल पर अमल करके उसे धो डाले। आप तौबा की शरायत पढ़िए कि अगर आपने किसी का हक मारा है और अल्लाह से कह रहे हैं कि अल्लाह माफ कर दे, अल्लाह माफ नहीं करेगा। हुकूकुल इबाद में तौबा के कबूल होने की तीन शर्तों के साथ एक चौथी शर्त है, हुकूकुल्लाह में तीन शर्तें हैं, नादिम होना, गुनाह से निकलना और दोबारा ना करने का पुख्ता इरादा करना, ये तीन शर्तें, और बंदों का हुकूक है तो चौथी शर्त यह है कि जिससे आपने जुल्म किया, जिस पर जुल्म किया है, जिसका हक मारा है, उससे सफाई करें, मामले को क्लियर करें, उसके बगैर आपका आपके गुनाह की माफी नहीं होगी, वरना कयामत के दिन जो आपने उसका हक मारा है, गाली दी है, गीबत की है, चुगली की है, इल्जाम तराशी की है, वो आएगा और कहेगा कि अल्लाह मेरे साथ इसने ये किया था, इसका हक मुझे चाहिए। अब वहां दीनार दिरहम लेन देन वाला मामला नहीं रहेगा, इसकी जो नमाज रोजे की नेकियां है उसके अमल में दी जाएगी, खत्म हो जाएगी तो उनके गुनाह को उसके बदले में दिया जाएगा, और फिर आखिर में नमाज रोजा हज जकात सब लेके जाएगा लेकिन जहन्नम में जाएगा। ये हदीस में है मुस्लिम शरीफ और तिर्मिजी की, के मुफलिस कौन है वो हदीस आप जानते हैं। तो जिसको उसका बुरा अमल खूबसूरत बनाया गया, मैं इस पर कुछ तकदरे तफसील से कहना चाहता था, वह काफी ज्यादा हो गया है, लिहाजा मैंने जो बातें मिसालें दी हैं उसको काफी समझा जाए। आज हमारे यहां अकीदे के अंदर अमाल के अंदर आप गौर कीजिए, जो आदमी फसाद फैला रहा है, जो आदमी गुनाह कर रहा है, लोगों की गीबतें करता है, दीन में फसाद फैलाता है, उलमा की इज्जतों से खेलता है, दावत के काम में रुकावट डालता है, लेकिन जब आप उसके पास बैठेंगे तो कहेगा कि मैंने ये किया, मैंने वो किया, मैं का तराना खत्म ही नहीं होता, और उसकी बातों से ऐसा लगता है कि दीन का बड़ा मुखलिस, बड़ा काम करने वाला है, जबकि उसने जो काम किया है वो कतरा है और जो फसाद फैला रहा है वो दरिया है। उसकी वजह से मुसलमानों में इख्तलाफ पैदा होता है, बदगुमानियां होती है, उलमा की बेइज्जती होती है, दीन के दावत के काम में लोग एक दूसरे से कटते हैं, और ना जाने कौन कौन सी खराबियां पैदा हो रही हैं, उसका उसे एहसास शऊर और इदराक ही नहीं है, सोचता भी नहीं है कि मैं दीन को नुकसान पहुंचाने का जरिया बन रहा हूं। आज हमारे समाज में दूसरों की बात नहीं, हम अपने आप को देखें, ऐसी कितनी हरकतें करते हैं। जब आप किसी आलिम की, किसी दीन का काम करने वाले की, किसी जमात के जिम्मेदार की, या किसी ऐसी शख्सियत की जो दीन का मस्जिद का इमाम है, मुअज्जिन है, बुराइयां करते हैं, तो आप दीन को नुकसान पहुंचाते हैं। उस शख्स को सिर्फ बुरा नहीं कह रहे हैं, आवाम में किसी की बुराई करना, फर्ज कीजिए अभी झूठ और सच छोड़ दीजिए,
रात के दर्स में मैंने बयान किया शेख सुहैमी और अल्लामा रबी के हवाले से कि जो ऐसा करता है और आप अगर आपके सामने कोई मुखालिफ कहता है कि अरे मुझे एक सच्चे आदमी ने जिस पर मुझे भरोसा है उसने खबर दी, तो उन्होंने लिखा कि आप जान जाइए कि वो सिखा रावी नहीं है, सही खबर देने वाला नहीं है, बल्कि वो फितना है, फसाद है, फसाद की जड़ है, दीन और दावत को नुकसान पहुंचाना चाहता है। अगर एक आदमी के अंदर, फर्ज कीजिए कि मेरे अंदर एक बुराई है, वाकई है, अभी नहीं है, झूठ है, जो वो तो अलग बात है, जो है क्या दीन इसकी इजाजत देता है कि आप लोगों में, अवाम में उसे बयान करें? इससे कोई फायदा होगा या नुकसान होगा? अगर किसी के अंदर आपने कोई ऐब बुराई देखी है तो क्या तरीका है? हां, अगर उसकी शख्सियत से दीन को नुकसान पहुंच रहा है या उसकी बुराई बयान करने से दीन का फायदा वाबस्ता है, जैसे मुहद्दिसीन ने, रावियां ने हदीस के बारे में कहा कि वो झूठा है, वो मुत्तहम बिल कदीब है, फलां और फलां है, क्यों? हदीसों की हिफाजत मकसूद थी। अब मैंने ये जो इस्तिस्ना किया है ना, तो लोगों को हथियार मिल गया। अब जो किसी की गीबत करेगा, चुगली करेगा, वो यही कहेगा कि मैं तो दीन के लिए कर रहा हूं। मैंने जैसा कि कहा, सुय्यन लहु सूउ अमली, बुरे अमल को मुजयन किया गया। हर गुनहगार अपने गुनाह को जायज बताने की कोशिश करता है। लिहाजा हमारे शहर में जादू, हमारा शहर भी जादूगरों की बस्ती है, गुनाह होते हैं, मुजरिम नजर नहीं आते। हम अपने आप को बहुत चालाक समझते हैं, लेकिन भूल जाते हैं कि हमारी सारी चालाकियां अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने बेमाना हो जाती हैं। उसकी जब पकड़ आती है तो फिर बच नहीं पाता गुनहगार आदमी, और कयामत के दिन की रुसवाइयां तो होनी ही हैं अगर आते हैं हमने तौबा नहीं की। चुनांचे अल्लाह तबारक व तआला ने, बात लंबी हो रही है, मैं सिर्फ आयत और इस आयत के ज़िम्न में कुछ बात जो नतीजे की थी वो दो जुमले में बयान कर दूं। ये अल्लाह ने फरमाया कि जिसने, जिसको उसका बुरा अमल खूबसूरत बनाया गया, फराहु हसनन, अब वो उसे हसनन अच्छा समझ रहा है। और ये मैंने कहा बहुत बड़ी मुसीबत है कि हम बुरे गलत हों और अपने आप को सही समझें, छोटी मोटी बात नहीं है। फइन्नल्लाह, ये क्यों होता है? इसलिए कि अल्लाह जिसे चाहता है गुमराह करता है और जिसे चाहता है हिदायत देता है। यानी हम एक आदमी की गुमराही अल्लाह की मशीयत से है, हिदायत अल्लाह की मशीयत से है। जब अल्लाह ही हिदायत देता है, गुमराह करता है, तो हिदायत मांगनी चाहिए अल्लाह से, गुमराही से बचाव मांगना चाहिए अल्लाह से, एक बात। दूसरी बात, कुरान में ये बार बार है कि बयान किया गया कि अल्लाह जिसे चाहता है ये देता है, जिसे चाहता है वो देता है, जिसे चाहता है इज्जत देता है, जिसे चाहता है जलील करता है। तो एक बात याद रखना चाहिए कि अल्लाह ताला की ये मशीयत अल्लाह की हिकमत और उसके इल्म से जुड़ी हुई है। ऐसा नहीं है अंधा कारोबार के कोई सवाल ये उठाए कि अरे अल्लाह ने गुमराह किया तो फिर अजाब क्यों देता है, मैं थोड़ी जिम्मेदार हूं। जी नहीं, अल्लाह किसी को गुमराह कर रहा है तो क्यों गुमराह कर रहा है? फलम्मा ज़ाग़ू अज़ाग़ल्लाहु क़ुलूबहुम, जब वो टेढ़े हो गए तो अल्लाह ने उनके दिलों को टेढ़ा कर दिया। ये मैंने एक दलील दी, कुरान में हदीस में ऐसी बहुत सी दलीलें हैं कि अल्लाह किसी को गुमराह इसलिए करता है कि वो खुद गुमराही का इंतखाब करता है, वो खुद गुमराही के रास्ते पर चलना चाहता है, उसके बातिन से अल्लाह वाकिफ है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत बकर सिद्दीक को भी दावत पहुंचाई, अबू जहल को भी पहुंचाई, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला अबू बकर सिद्दीक के बातिन को भी जानता था, अबू जहल के भी। लिहाजा अबू बकर सिद्दीक को तौफीक मिली, आला तरीन मुसलमान बने, नबी के बाद उम्मत के सबसे बेहतर शख्स। अबू जहल जिसे अबुल हकम कहा जाता था जाहिलियत के दौर में, हिकमत वाला और फैसले वाला और ये और वो, उसको इस्लामी नाम दिया गया अबू जहल, कि वो जहालत वाला है, जहालत में सर फहरिस्त है, चाहे वो सरदार हो, अपने आप को जहीन समझता हो, ये सरदारान सियासतदान इख्तदार वाले अपने आप को बड़ा चालाक समझते हैं। ये इस अबू जहल को, जो अबुल हकम और सरदार कहलाता था जाहिलियत में, इस्लाम ने नाम दिया अबू जहल का। अल्लाह तबारक व तआला जानता था कि ये हिदायत कबूल करने वाला नहीं है, ये खबीस बातिन वाला है, चुनांचे उसका मामला क्या है हम जानते हैं, कैसा अंजाम दुनिया में हुआ और आखिरत में तो दर्दनाक अजाब है। तो अल्लाह जिसे चाहता हिदायत देता है, जिसे चाहता गुमराह करता है, यानी अल्लाह तबारक व तआला अपने इल्म और हिकमत के मुताबिक ये फैसला करता है। हमें अल्लाह तआला से हिदायत मांगनी चाहिए। फला तज़हब नफ्सका अलैहिम हसरात, अल्लाह तआला ने अल्लाह के अपने रसूल को तसल्ली दी कि आप अपने आप को उनके खिलाफ अफसोस और हसरत के मारे हलकान ना करें, आप अपने आप को हलाकत में आपको नहीं डालना चाहिए, ये अफसोस नहीं करना चाहिए कि ये गुमराही से निकलने को तैयार ही नहीं है, ये सुधरने का नाम ही नहीं लेते, कुफ्र और शिर्क से तौबा ही नहीं करते। आपने अपना काम कर दिया,
दावत व तबलीग की जिम्मेदारी निभा दी, उनके सामने हक और बातिल को वाजे कर दिया, तो अब आपको अफसोस करने की जरूरत नहीं है। उनका बातिन ही खबीस है, लिहाजा वो सजा के मुस्तहिक है। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत और शफकत, और इसमें आपके लिए तसल्ली भी है कि आपने बड़ी मेहनत की और नतीजा नहीं निकल रहा है। बज़ाहिर अबू जहल और जैसे लोग मान नहीं रहे हैं, ऐसे ही हम देखते हैं कि बहुत सारे लोगों के सामने कभी कभी हमारी अकल काम नहीं करती कि इतना बड़ा खुला मामला है कि ये सही है ये गलत है, फिर भी आदमी गलत मौकिफ इख्तियार करके उस पर अड़ा हुआ है। क्यों? इसलिए कि वो अल्लाह की तौफीक से महरूम है। हम अपने इर्द गिर्द भी देखते हैं ना कि एक आदमी के सामने हम सच्ची बात अच्छी बात बयान करते हैं, वो उसे कबूल नहीं करता, अपनी गलती पर अड़ा रहता है। तो उसकी वजह क्या है? उसकी वजह बुनियादी यह है कि वो अल्लाह की तौफीक से महरूम है, उसकी सूझबूझ सलब हो गई, वो बड़ा बदकिस्मत है, लिहाजा उसे अल्लाह से मांगना चाहिए कि ऐसे बदकिस्मतों में शामिल ना करे। फला तज़हब नफ्सक अलैहिम हसरात इन अल्लाह अलीमुम बिमा यसनाउन, यकीनन अल्लाह तबारक व तआला वो जो कुछ कर रहे हैं उसका खूब इल्म रखने वाला है, उससे अच्छी तरह वाकिफ है। यहां मैं इस आज के खुतबे में इस तनाजुर में ये बातें और हकीकतें कुछ तफसील से बयान करके ये पेश करना चाहता था कि इसका आज हमारे समाज में इलाज क्या है। पहली आयत में मैंने बताया सूरह फातिर की आखिरी आयत के हवाले से कि गुनाहों की वजह से तबाही आ सकती है और आ रही है। अल्लाह पूरे जमीन से बरकतों को रहमतों को खत्म नहीं कर रहा है, जिंदगी के असबाब को उठा नहीं रहा है कि लोग खत्म हो जाएं, ये उसकी मोहलत है, लेकिन छोटे छोटे अजाब आ रहे हैं, परेशानियां आ रही हैं। अब इसका इलाज यह है कि सही दीन इख्तियार किया जाए, लेकिन यहां भी एक दूसरी मुसीबत यह है कि बुरे अमाल ने भी अच्छाई का रूप धार रखा है। बहुत सारे मसलक हैं, बहुत सारे दीन हैं, तो सच्चा दीन सच्चा मसलक कौन सा है? और अपने बच्चों को अपने अगले आने वाली नस्ल को अगर हम चाहते हैं कि ये फितनों से शुरूर से मुख्तलिफ किस्म की परेशानियों से बचे रहे, तो हमें उनको तरबियत देनी होगी कि मोबाइल का साथ छोड़ें, गंदगी और फहश का साथ छोड़ें, दुनियादारी के जरूरत की चीजें दुनिया की हासिल करना ईमान और दीन के खिलाफ नहीं है, लेकिन दीन को फरामोश करके आखिरत को भूल कर दीन को इख्तियार किए बगैर सही अकीदा और सही मनहज को फरामोश करके अगर आप आगे बढ़ेंगे तो आप तबाही की तरफ जाएंगे। आप अपने बच्चे को आला डिग्री दिलाकर दुनिया की बड़ी नौकरी और बड़ी सैलरी दिलवा रहे हैं, बड़ी तरकार प्रॉपर्टी छोड़कर उसके लिए जा रहे हैं, तो आप उनके हक में बहुत अच्छे हो गए? नहीं। अच्छा बाप अच्छी माँ अच्छे सरपरस्त तो वो है जो अपने पीछे अपने मातहत लोगों को दीन सिखाए, आखिरत में कामयाब होने का नुस्खा बताएं, जन्नत का रास्ता बताएं। सबसे बड़ी जरूरत यह है कि सही दीन समझाइए, ये बताइए कि ये शिर्क है, ये कुफ्र है, ये बिदत है, ये गलत काम है। आप उनकी गलत तरबियत की बजाय गलत तरबियत के हवाले अगर आप मोबाइल देकर उसे देख नहीं रहे हैं कि क्या क्या देख रहा है, कैसी कैसी बुराइयां कर रहा है, पैसे देकर उसको गुनाहों के अड्डे पर जाने की छूट दे रहे हैं, घर में गलत माहौल दे रहे हैं, बुरे साथियों के साथ जाने दे रहे हैं, निगरानी नहीं कर रहे हैं, वो माँ बाप हो असातिज़ा हो उलमा हो सबकी अपनी अपनी जगह पर जिम्मेदारी है, सबसे पहले माँ बाप। अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो आप अपने बच्चे के साथ दुश्मनी बना रहे हैं, उसके साथ अच्छा नहीं कर रहे हैं, उसके मुस्तकबिल को तबाह कर रहे हैं। दुनिया में वो करोड़पति अरबपति बन जाए तो आपने उसके लिए कुछ नहीं किया, लेकिन अगर वो नेक सवाले तौहीद वाला बन जाए तो आपने उसके लिए बहुत कुछ किया। लिहाजा बच्चों की तरबियत और अपने माहौल की इस्लाह के लिए जरूरी है कि हम इन उमूर पर तवज्जो देवे। अब तरबियत के बहुत सारे पहलू हैं जो मुख्तलिफ खुतबों और तकरीरों में आते रहे, मैंने नयापुरे में कुछ बातें अर्ज की थी, यहां एक रिवायत और एक दुआ उसमें बयान करना चाहता हूं, और उसका पहला जुमला सिर्फ हमारे मौजू से मुताल्लिक है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहते हैं हज़रत आयशा से रिवायत है अन्ना रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लमाहा हाज़ा दुआ, या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा को यह दुआ सिखाई। नबी की हैसियत से उम्मत को तालीम आप देते थे, लेकिन यहां नबुवत की हैसियत के साथ साथ शौहर की हैसियत से अपनी बीवी को भी तालीम दे रहे हैं। इससे मैं ये सिर्फ बताना चाह रहा हूं कि एक बाप को अपने बेटों के लिए और एक शौहर को अपनी बीवी के लिए, एक इंसान को जो घर का जिम्मेदार है अपने मातहतों के लिए फिक्रमंद होना चाहिए और मुफीद से मुफीद बातें सिखानी चाहिए जो उनके लिए दुनिया और दुनिया से ज्यादा बढ़कर आखिरत के लिए ज्यादा फायदेमंद। ये रिवायत जो हमने पेश की एक दुआ है, बड़ी जामे दुआ। हाँ, ये सुनन इब्ने माजा में मरवी है और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने सही बुखारी में नहीं अपनी किताब अल अदबुल मुफरद में नकल की है, और शेख अल्बानी ने सिलसिलतुस सहीहा में इसे सही कहा है।
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़ौजाए मुतहरा उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को सिखा रहे हैं, तालीम दी, अल्लमाहा सिखाया, तालीम दी, यानी आप शौहर भी हैं नबी के साथ साथ उनके शौहर हैं और आप सिखा रहे हैं, मतलब हमें अपने घर वालों को ऐसी दुआएं जो मुफीद हो, जामे हो, सिखानी चाहिए। क्या दुआ सिखाई? अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका, मैं सिर्फ तर्जुमा करता हूँ, वक्त काफी ज्यादा हो गया है, हाँ सिर्फ तर्जुमा कर रहा हूँ, एक एक जुमला एक एक किताब है। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिनल खैर कुल्ली, ऐ अल्लाह मैं तुझसे सारे खैर तुझसे मांगता हूं, मिनल खैर खैर को, कुल्ले ही हर किस्म का खैर, तमाम खैर तमाम भलाइयां आ गई, हाँ आजिली ही व आजिली ही, आजिल उजलत से दुनिया का हो, आजिल बाद वाला यानी आखिरत के हो, दुनिया की भी सारी भलाइयां मांगता हूं, आखिरत की सारी भलाइयां भी मांगता हूं, मा आलिम तो मिन हो व मा ला आलम, जो मैं जानता हूं वो भी और जो नहीं जानता वो भी। एक जुमले में क्या आ गया, देखिए कूजे में समंदर, प्याले में समंदर सिमटा हुआ है, सारी भलाइयां दुनिया की भी आखिरत की भी, जो मैं जानता हूं और जो नहीं जानता, सारी भलाइयों का तुझसे सवाल करता हूं, वो अरुजुबे का हाँ मिनशर कुल्ली, और मैं तुझसे तेरी पनाह में आता हूं, तमाम शुरूर से हर शर से तुझसे बचना चाहता हूं, आजिली ही वह आजिली, दुनिया का शर हो, बुराइयां हो, फितना हो, अजाब हो, आफत हो, मुसीबत हो, या बरज़ख और आखिरत का शर हो, आखिरत सारी चीजें उसमें आ गई, हाँ मालिम तो मीन हो हमारा आलम, ये शर और बुराई जिसे मैं जानता हूं और जिसे नहीं जानता, उन सब से तू मुझे बचा, मैं तेरी पनाह में आता हूं। ये जुमला गौर कीजिए, इसकी कितनी तशरीक, क्या क्या शर है, कितनी बलागत, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बीवी को सिखा रहे हैं कि ऐसी जामे दुआ किया करो, और दुआ जामे ही होना चाहिए, दुआ लंबी करना अच्छी बात नहीं है, हमारे यहाँ कुछ लोग समझते हैं कि लंबी लंबी दुआ फजीलत वाली बात है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुख्तसर और जामे दुआ किया करते थे और उसी की तालीम देते थे। चुनांचे अगला जुमला है, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिन खैरे मा सअलका अब्दुका व नबीयुका, ऐ अल्लाह मैं तुझसे वो सारी भलाइयां मांगता हूं, सारी भलाइयां पहले मांग चुके, अब मजीद एक वजाहत कर रहे हैं कि वो सारी भलाइयां तुझसे परवरदिगार मांग रहा हूं जो तुझसे तेरे बंदे और तेरे नबी ने मांगी। क्या बात है, गौर कीजिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बारे में कह रहे हैं कि मैंने या नबी की हैसियत से जो जो चीजें अल्लाह से मांगी है परवरदिगार वो सारी चीजें दे। अब कुछ चीजें मुस्तस्ना हो सकती हैं जो नबी के लिए खास हैं, जैसे वसीले का मकाम जन्नत में सिर्फ एक शख्स को मिलेगा और वो अल्लाह के रसूल होंगे, लेकिन ये उमूम के एतबार से जो सबके लिए है वो माना में दाखिल होगी कि जो भलाइयां नेकियां दुनिया की आखिरत की सब आ गई, अगरचे पहले जुमले में सारी भलाइयां मांगी गई लेकिन अब नबी के साथ खास, तो इसमें गोया एक बात की तरजीह है कि हम जो कुछ मांगेंगे हमारे मांगने में कमी कमजोरी हो सकती है, तरजीहात में कमजोरी हो सकती है, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत के सबसे बड़े आलिम, सबसे ज्यादा खैरखा, सबसे ज्यादा दीन को और आखिरत को जानने वाले, लिहाजा आपने जो मांगा है तो मैं अपने आप को उम्मत के किसी भी फर्द के मुकाबले में तुझसे वो भलाइयां मांगता हूं जो नबी ने मांगी, तो वो सारी भलाइयां तुझसे परवरदिगार मैं मांगता हूं, ऐ अल्लाह तुझसे मांगता हूं जो तेरे नबी ने तुझसे तलब की मांगी है, तेरे बंदे और तेरे नबी ने, वो अऊज़ु बिका मिम्मा आज़ा बिही अब्दुका व नबीयुका, और मैं तेरी पनाह में आता हूं उन तमाम चीजों से बचाओ तुझसे मांग रहा हूं जिससे तेरे नबी और तेरे बंदे यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पनाह मांगी, बचाओ मांगा। अगला जुमला है, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका अल जन्ना वमा क़र्रबा इलैहा मिन क़ौलिन व अमलिन, ऐ अल्लाह मैं तुझसे जन्नत मांगता हूं, आखिरी नतीजा अल्लाह ताला का नेकोकार लोगों का के लिए इनाम, हाँ मंज़ूहा अनि नारे व उदखिला जन्ना फकत फास, जो जहन्नम से बच गया, जहन्नम में जन्नत में दाखिल कर दिया गया वो कामयाब। असल कामयाबी का मेयार ये है, बैंक बैलेंस, प्रॉपर्टी, सरकारी नौकरी, फला और फला चीज खरीद ली, ये मेयार नहीं है कामयाबी का। ये कुरान कह रहा है कामयाबी का मियार क्या है, जहन्नम से बचकर जन्नत का मिल जाना। तो अब बंदा ये अल्लाह के रसूल ने सिखाया कि क्या मांगो, कि मैं तुझसे जन्नत मांगता हूं ऐ अल्लाह, हाँ वमा क़र्रबा इलैहा मिन क़ौलिन व अमल, और वो सारी चीजें तुझसे मांग रहा हूं जो जन्नत से मुझको करीब करे, कौल हो या अमल। कितनी प्यारी बात, सारी नेकियां आ गई जो जन्नत में ले जाने वाली, कि मैं तुझसे जन्नत मांग रहा हूं यानी ये तो नतीजा और अंजाम है, और वो सारा कौल और अमल मुझको तौफीक दे
कि मैं बात वही करूं जो जन्नत पे ले जाए, काम वही करूं जो जन्नत पे ले जाए, अल्लाह को खुश करे। सर सारी नेकियां मांग ली इससे। अब जो मैंने कहा कि बुरे अमल को जिसकी निगाह में खूबसूरत बना दिया गया और वो उसे अच्छा समझता है, जो हमने आयत पढ़ी सूरह फातिर की, अगर ये दुआ अल्लाह ने कबूल कर ली तो हम बच जाएंगे, क्योंकि हम वही अमल करेंगे जो जन्नत में ले जाने वाला है। वाउज़ु बिका मिनन नार, अगला जुमला है उसमें कि मैं तुझसे तेरी पनाह चाहता हूं कि तू जहन्नम से मुझे बचा ले, जहन्नम से तेरी पनाह में आता हूं। वाउज़ु बिका मिनन नार वमा क़र्रबा इलैहा मिन क़ौलिन व अमल, और उन सारे कौल और अमल से ऐसी कोई भी बात, ऐसा कोई भी काम जो जहन्नम की तरफ ले जाने वाला है, उससे तू मुझे बचा, मैं तेरी पनाह में आता हूं। कितनी जामे बात है। सारी नेकियां और सारी बुराइयां, नेकियों को इख्तियार करने की तौफीक इसमें तलब की गई और बुराइयों से बचने की मांग की गई। अब वो कौल हो, अमल हो, जाहिर हो, बातिन हो, सब इसमें आ गया। और आखिरी जुमला है वो असअलो का अंतज आला फुल्ला कजा इन कजईतहु ली खैरन, और मैं तुझसे ये सवाल करता हूं परवरदिगार कि तू मेरे लिए जो भी फैसला करे, मेरे लिए जो भी फैसला करे, फना काम में मैं जाऊंगा, हम सोचते हैं कि फना नौकरी करेंगे लेकिन हमारा फन बदल गया, फना लड़की से शादी करेंगे उससे शादी नहीं हुई उससे हुई, फना जगह पर रहेंगे वहां नहीं रह सके कहीं और रहना पड़ रहा है, ऐसी बहुत सारी चीजें होती हैं। तो मामला यह है कि हमारे चाहने से नहीं होता, अल्लाह के चाहने से होता है। वमा तशाऊना इल्ला अन यशा अल्लाह रब्बुल आलमीन। तो अब अल्लाह ताला ने हमारे हक में जो भी फैसला किया है दुनियावी एतबार से, उखरवी एतबार, दुनियावी एतबार से बतौर खास, तो अल्लाह ताला से ये दुआ की गई आखिरी जुमले में कि तू जो भी मेरे हक में फैसला करे, मुझे जो भी मिले, मैं जो भी काम करूं, उसका नतीजा और उसका अंजाम अच्छा बना दे। हर फैसला जो तूने मेरे हक में किया है, बजाहिर मुझको उसमें तकलीफ महसूस हो चाहे होती हो, लेकिन उसका अंजाम अच्छा हो। कितनी जामे बात है। हमको जैसे भी जो बीवी मिल रही है, जो घर मिल रहा है, जो रहन सहन की जो नौकरी मिली, जो सैलरी और तनख्वाह मिल रही है, वो जो भी अल्लाह का वो है, अल्लाह का फैसला है। और जो भी दुनिया में चीज मिल रही है या जो मामलात हो रहे हैं, ये सारी चीजें हम दुआ कर रहे हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाई कि हमारे लिए उसको बेहतर बना दें। तो इस हदीस में दो बातें, एक ये जामे दुआ, हमें जो भी मांगना है अल्लाह से मांगना है, सारी भलाइयों का मालिक, सारे बुराई का देने वाला, नुकसान पहुंचाने वाला हकीकत में अल्लाह ही है, लिहाजा उससे मांगा जाए। और जो असली सबक से ताल्लुक रखता है कि हमें अपने घर, अपने जिम्मे, अपने इर्द गिर्द के लोगों को ऐसी चीजें सिखानी चाहिए, उस पर जोर देना चाहिए, तवज्जो देना चाहिए, जो दुनिया और आखिरत में कामयाबी की जामिन हो। अल्लाह से दुआ है कि वो हमें दुनिया और आखिरत में सही कामों को इख्तियार करने की तौफीक अदा फरमाए, बुरे और बुरे कामों से हमें महफूज रखे, बुराई को बुरा देखने की तौफीक दे, अच्छाई को अच्छा समझने और उसे इख्तियार करने की तौफीक दे, और फिर उसके बदले में दुनिया और आखिरत में हमें कामयाबियों से नवाजे। वआखिर दुआवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, बारकल्लाहु लना वलकुम फिल कुरआनिल मजीद वनफअना वइयाकुम बिलायत ज़िक्रिल हकीम इन्नहु तआला जव्वादुन करीमुन मलिकुन बर्रुर रहूफुर रहीम।